स्टोरी टाइम बेबी जराफा एक खूबसूरत जंगल में जहां दरख्त बुलंद और सब्ज थे एक छोटा सा जराफा पैदा हुआ जिसका नाम चांदी रखा गया चांदी बहुत प्यारा और मासूम था लेकिन इसकी सबसे बड़ी मुश्किल ये थी कि इसकी गर्दन बहुत छोटी थी दूसरे जराफोहे की तरह वो दरख्तों की बुलंद शाखों तक नहीं पहुंच पाता था और हमेशा नीचे की पते खाता रहता था चांदी अपनी माँ के साथ जंगल में सेर करता और वो हमेशा अपने दोस्तों को दरख्तों पर झूलते देखता वो दिल ही दिल में सोचता कि वो भी कभी इतना बुलंद और लंबा होगा कि दरख्तों की सबसे ऊंची शाखों तक पहुंच सकेगा एक दिन इसने अपनी माँ से पूछा अम्मा मेरी गर्दन क्यों छूटी है मैं भी बड़े जराफोहे की तरह बुलंद कद वाला बनना चाहता हूं चांदी की माँ ने मुस्कुरा कहा बेटे हर चीज़ का वक्त आता है तुम्हारी गर्दन भी एक दिन लंबी हो जाएगी बस तुम्हें सब्र और मेहनत की जरूरत है चांदी ने अपनी मां की बात पर यकीन किया और रोज़ाना अपने छोटे कदमों से ज्यादा से ज़्यादा दरख्तों के नीचे जाकर पते खाने की कोशिश करता वो अपनी गर्दन को हर रोज़ थोड़ा और बुलंद करने की कोशिश करता कभी वो दरख्त के नीचे झककर खाता और कभी अपनी गर्दन को आसमान की तरफ उठाकर देखता वक्त गुजरता गया और चांदी की गर्दन आहिस्ता आहिस्ता लंबी होती गई एक दिन जब चाँदी ने दोबारा दरख्तों के बुलंद पते देखे तो इसने अपनी गर्दन बुलंद की और खुश होकर दरख्तों के ऊपर के पते खाने लगा इस दिन चाँदी ने अपनी माँ की बातों को याद किया और दिल ही दिल में कहा सब्र और मेहनत का रंग आख़िरकार दुखा वो अब ख़ुद को एक मज़बूत और बुलंद ज़राफ़ा महसूस करने लगा